नमस्ते, handfulmindful.com में आपका स्वागत है। ये एक वीडियो सीरीज है जिसमें मैं आपको नवजात शिशुओं, बच्चों और बड़ों के लिए सर्दी और खांसी के घरेलू नुस्खे बताऊंगी। यह वीडियो सीरीज मैंने 4 पार्ट्स में बनाई है। पार्ट 1 6 महीने तक की उम्र के बच्चों के लिए, पार्ट 2 6 महीने से 1 साल तक के बच्चों के लिए, पार्ट 3 बड़ों और 1 साल से बड़े बच्चों के लिए घरेलू उपचार और शिशुओं, बच्चों और बड़ों के लिए होम्योपैथी रेमेडी, पार्ट 4 सर्दी और खांसी के कारण बच्चों में बेचैनी के संकेत और राहत के लिए टिप्स। ये इस वीडियो सीरीज की पहली वीडियो है और इस वीडियो में मैं आपके लिए इजी किचन इंग्रेडिएंट्स का यूज करके 6 महीने तक की उम्र के बच्चों के लिए 5 होम रेमेडीज शेयर कर रही हूँ। शुरू करने से पहले इन बातों का ध्यान रखिए, ये उपाय मैंने खुद आजमाए हुए हैं और बच्चों के लिए पूरी तरह से सुरक्षित हैं। ये सभी घरेलू उपचार हैं और विजिबल रिजल्ट्स दिखने में 2 से 3 दिन तक का समय लग सकता है। आपको एक बार में किसी भी एक ओरल रेमेडी का ही यूज करना है। हालांकि जो इंग्रेडिएंट्स यूज किए गए हैं वो बेबीज के लिए पूरी तरह से नेचुरल एंड सेफ हैं। लेकिन अगर इंग्रेडिएंट्स आपकी रेगुलर डाइट का पार्ट नहीं है तो रेमेडी को दिन में एक ही बार यूज करें। अगर आपका बच्चा एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट मिल्क पे है और आप उसे बताए गए मसाले नहीं देना चाहती हैं, तो आप बताई गई रेमेडीज अपने लिए यूज कर सकती हैं। मसालों का बेनिफिट आपके बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क के जरिए पहुंच जाएगा। आप मसालों की बताई गई क्वांटिटी को कम भले ही कर सकते हैं, लेकिन उसको बढ़ाएं नहीं। अगर आपका कोई और क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1 नटमेग या जायफल का पाउडर। जायफल एक प्रकार का मसाला है जिसका अरोमा स्वीट होता है और स्ट्रॉन्ग एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं। इसको यूज करने के लिए एक चुटकी जायफल पाउडर लें और 1 चम्मच गुनगुने दूध के साथ मिलाएं। आप मदर्स मिल्क, फॉर्मूला मिल्क, काऊ मिल्क या कोई और दूध यूज कर सकती हैं जो आप अपने बच्चे को दे रही हैं। इस मिक्सचर को किसी भी और ओरल दवाई की तरह बच्चे को पिला दें। आप दिन में 2 से 3 बार अपने बच्चे को दूध में जायफल पाउडर दे सकती हैं। नंबर 2 हल्दी पाउडर। हल्दी पीले रंग का एक मसाला है जिसमें स्ट्रॉन्ग एंटीबैक्टीरियल, एंटीमाइक्रोबियल एंड एंटीफंगल प्रॉपर्टीज होती हैं। इंडिया में इसका यूज एक मसाले के साथ साथ मेडिसिनल हर्ब के रूप में भी किया जाता है। इसको यूज करने के लिए 2 से 3 चुटकी हल्दी पाउडर लें और 200 मिलीलीटर गर्म दूध में मिलाएं। इसके लिए आप अपने बच्चे को जो भी दूध पिला रही हैं उसका इस्तेमाल कर सकती हैं। या फिर आप 1 चम्मच दूध में 1 चुटकी हल्दी पाउडर भी दे सकते हैं, जैसा कि जायफल पाउडर के लिए बताया गया है। चेस्ट कंजेस्शन और ब्लॉक्ड नोज से राहत के लिए ये रेमेडी बहुत यूजफुल है। आप इसको दिन में 2 से 3 बार यूज कर सकते हैं। नंबर 3 केसर। केसर एक नारंगी रंग का मसाला है जिसकी तासीर गर्म होने की वजह से ये सर्दी जुकाम में काफी आराम देता है। इसको यूज करने से स्लीप क्वालिटी भी इम्प्रूव होती है, इसलिए इसको इंसोम्निया यानी कि नींद न आने की बीमारी के ट्रीटमेंट में भी यूज किया जाता है। 1 कप गर्म दूध में 1 से 2 स्ट्रैंड्स केसर के डालें। इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। जब दूध गुनगुना हो जाए तब उसको छान लें। ये रेमेडी वैसे तो आप किसी भी समय अपने बच्चे के लिए यूज कर सकते हैं, लेकिन रात में सोने से पहले देंगे तो उनको नींद अच्छी आएगी। इस रेमेडी का दिन में 1 ही बार इस्तेमाल करें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। यह रेमेडी ब्रेस्ट मिल्क के साथ करना मुश्किल है क्योंकि दूध को गर्म करना पड़ता है। अगर आपका बच्चा सिर्फ ब्रेस्ट मिल्क पे है तो आप इस नुस्खे को गाय के दूध या पानी के साथ भी आजमा सकती हैं। नंबर 4 लहसुन और अजवाइन को मिलाकर सरसों के तेल से मालिश करें। 1 कटोरी में 8 से 10 बड़े चम्मच सरसों का तेल, आधा चम्मच अजवाइन और लहसुन की 2 से 3 कलियों को कुचल कर डाल दें। इस मिक्सचर को धीमी आंच पर गर्म करें और चम्मच से चलाते रहें। जब तेल से धुआं उठने लगे तब गैस बंद कर दें। एक साफ कांच के जार में तेल छान लें और लहसुन और अजवाइन को फेंक दें। इस गुनगुने तेल से अपने बच्चे के पैरों और छाती की मालिश करें। यदि आप तेल की स्ट्रॉन्ग स्मेल के साथ कंफर्टेबल हैं, तो आप नहाने से 1 घंटे पहले अपने बच्चे के पूरे शरीर की मालिश इस तेल से कर सकते हैं।
1 महीने तक स्टोर कर सकते हैं, लेकिन हर बार यूज करने से पहले इसे थोड़ा गर्म कर लें। नंबर 5 और लास्ट रेमेडी है गाय का घी। अपने बच्चे के नेवल यानी कि नाभि एरिया में और उसके आसपास गाय के घी से मालिश कर दें। इससे सर्दी और खांसी में जल्द राहत मिलेगी। आप अपने बच्चे के पूरे शरीर की मालिश भी गाय के घी से कर सकते हैं या बस पैरों के तलवे और सीने पे मल दीजिए। तो ये थे वो 5 नुस्खे जिनका इस्तेमाल आप अपने 6 महीने के बच्चों के लिए आराम से कर सकते हैं। इन नुस्खों को आजमाएं और रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर करना न भूलें। अपने अगले वीडियो में मैं 6 महीने से 1 साल के बच्चों के लिए रेमेडीज शेयर करूंगी। आप हैंडफुल माइंडफुल को फेसबुक, इंस्टाग्राम और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो कर सकते हैं और मेरे ब्लॉग www.handfulmindful.com पर जाकर इस वीडियो सीरीज की कंप्लीट ई बुक फ्री में डाउनलोड करना ना भूलें। सभी लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते। हैप्पी पेरेंटिंग।